बिना बीड़ी का काम नहीं होता इससे। तो अच्छा मिस्त्री है ये। भाई साहब मालिक के ऊपर कूदे चला गया। उधर जाकर जान नाप ले भाई, नाप ले रहा है भाई। फिर खाता था खांसी वाला ही तो 1 इंच से नहीं चप्पल होता। कुछ खाया पिया करो। इधर नापना इधर नाप रहा है। हमारा थप्पड़ उधर उठ के गया भाई। इसको मारो। ऐसा लेबर है भाई। खास कुतरे काका बहुत कर लिए काम। चाय मंगाओ मारने जा रहे। मालिक मंगा दो चाय बिस्किट भी आ गया। लेके उड़ गया टोटल। ले भाई ऊपर चला गया। कितना चाय पिएगा? 4 कप चाय ले भाई।